Hello friends. रुको जरा, सबर करो। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। अभी बताता है भाई, अभी बताता है। Top 3 off-roading car in India. Number 3. Force Gurkha. क्या बोला तूने? Number 2. Toyota Fortuner. मैं नहीं मानता। लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। नंबर 1. Mahindra Thar. Thank you for watching.